विनय जी ने आप सभी के लिए बहुत ही प्यारा सा शायरी बनाया है, ज़रा ध्यान से सुनिएगा। शायरी पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और शेयर कर दीजिएगा। तो चलिए शायरी को स्टार्ट करते हैं। कहते हैं कुछ सोचूं तो तेरा ख्याल आता है, कुछ सोचूं तो तुम्हारा ख्याल आता है, कुछ बोलूं तो तेरा नाम आता है। कब तक छुपाऊं अपने दिल की बात को, कि कब तक छुपाऊं अपने दिल की बात को। तेरी तो हर बात पर मुझे प्यार नज़र आता है, प्यार नज़र आता है।